नमस्कार, फर्स्ट बिहार देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ विश्वजीत आनंद। हिंदुस्तान अमेरिका और रूस के बाद रेल नेटवर्क के मामले में तीसरा स्थान रखता है। जी हां, करीब 68,000 किलोमीटर क्षेत्र में फैला भारतीय रेल नेटवर्क रोजाना तकरीबन 1 लाख से भी अधिक यात्रियों को अपने गंतव्य स्थान तक पहुंचाता है। आपने भी रेल यात्रा की होगी, रेल यात्रा के बारे में सुनी होगी, परंतु रेल इंजन में घुसकर यात्रा करने के बारे में आपने कभी न सोचा होगा और न कभी सुना होगा। दरअसल गया जंक्शन पर जब ड्राइवर रेल इंजन से नीचे उतरता है तो इंजन के नीचे से उसे पानी मांगने की आवाज़ आती है। जब वह झांक कर देखता है तो वहाँ एक व्यक्ति होता है। इस सूचना को वह आरपीएफ को देता है और फिर आरपीएफ के जवान के मदद से उस व्यक्ति को बाहर निकाला जाता है। देखिए यह वीडियो। अरे वो अर्थी में होगा, जानते हैं? अरे ऐसे अंदर करो ना यार, नहीं होगा ना। दरअसल यह घटना सोमवार की सुबह 4 बजे गया स्टेशन पर राजगीर, पटना, गया, वाराणसी, सारनाथ बुद्ध पूर्णिमा एक्सप्रेस की है। घटना के बाद शख्स गायब हो गया। ड्राइवर के मुताबिक वह ट्रेन इंजन के नीचे सेंट्रल मोटर के पास बैठा था। रेल कर्मचारियों का कहना है कि जिस स्थान पर वह व्यक्ति था वहां घुसकर बैठना नामुमकिन सा है। रेलकर्मी उसे विक्षिप्त बता रहे हैं। बुद्ध पूर्णिमा एक्सप्रेस राजगीर से पटना होते हुए सोमवार की सुबह करीब 4 बजे गया पहुंची थी। उस ट्रेन के ड्राइवर एस चौधरी ने इंजन से उतरकर प्लेटफॉर्म पर कदम रखा ही था कि इंजन के नीचे से किसी व्यक्ति की पानी मांगने की आवाज़ उन्हें सुनाई दी। पानी मांगे जाने की आवाज़ सुनकर वह कुछ पल के लिए चौंक गया, लेकिन टॉर्च के सहारे इंजन के नीचे उन्होंने देखा तो किसी व्यक्ति के फुसफुसाने की आवाज़ सुनाई दी। आवाज़ सेंट्रल मोटर के नीचे से आ रही थी। इस बात की सूचना उन्होंने तुरंत डिप्टी एसएस को दी। इसकी जानकारी आरपीएफ पोस्ट को भी दी गई। उसके बाद आरपीएफ और रेल मुसाफिरों की मदद से इधर जिस व्यक्ति को ट्रेन के इंजन से निकाला गया उसकी पहचान नहीं हो सकी। इस मसले पर कोई भी अधिकारी वह कुछ भी बोलने से कतरा रहे हैं। हर कोई अब पल्ला झाड़ रहा है। इसके पीछे कारण यह भी है कि जीएम फिलहाल धनबाद गए हुए हैं। ऐसे में रेलवे का कोई भी कर्मी कुछ भी कहने से कतरा रहा है। रेलवे कर्मचारी के मुताबिक ट्रेन राजगीर से चली थी और राजगीर से गया तक ट्रेन 6 स्टेशनों पर रुकती है। इन जगहों पर 2 से 10 सेकेंडों का तक स्टॉप होता है। इस बीच इंजन के नीचे जाकर बैठना संभव नहीं है। जब राजगीर में इंजन यार्ड में खड़ा होगा तब वह बैठा होगा। इस कोविड पेंडेमिक में सब ये शहर छोड़कर अपने शहर, अपने घर चले गए। हम लोगों का अपना शहर तो है, लेकिन वहाँ अपना घर नहीं। अगर सिचुएशन और खराब होता चला गया तो हम जाएंगे कहाँ? अरे ये प्रॉब्लम तो हर शहर में है, लेकिन हाँ, अपने शहर में भी अपना घर तो होना ही चाहिए। होना चाहिए तो कहाँ है अपना घर? ये है ना, ई होम्स पैनोरमा, पूर्णिया में, अपने शहर में अपना घर। पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा। बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग। ई होम्स पैनोरमा, लग्जूरियस लाइफस्टाइल रीडिफाइंड।